एक बार की बात है, एक खुशहाल जंगल में एक बंदर, एक चिड़िया और एक पेंगुइन रहते थे। ये तीनों पक्के दोस्त थे, पर उनकी हर एक दिन की मस्ती कभी भी सीधी नहीं होती थी। बंदर हमेशा शरारती होता, चिड़िया हमेशा चालाक और पेंगुइन हमेशा अफसोस करता रहता। एक दिन बंदर ने एक नया प्लान बनाया। उसने अपने दोस्तों से कहा, चलो हम एक एडवेंचर पे चलते हैं। जंगल के बीचों बीच एक खौफनाक गुफा है। कहा जाता है कि वहाँ एक चमत्कारी खजाना छुपा हुआ है। चिड़िया और पेंगुइन को ये सुनकर थोड़ी सी घबराहट हुई, लेकिन बंदर की बातें इतनी रोमांचक थी कि वो तैयार हो गए। तो तीनों ने अपना सफर शुरू किया। जंगल के बीच में पहला चुनाव था। एक पाटला पुल जिसमें नीचे गहरा तालाब था। बंदर ने तुरंत उछालकर पुल पर छलांग लगाई। बंदर ने एकदम बैलेंसिंग एक्ट किया, जैसे कोई सर्कस का कलाकार हो, लेकिन बीच बीच में नीचे देखकर वो थोड़ा घबराया भी। चिड़िया तो अपने मस्त पंख लगाकर उड़ने की तैयारी कर रही थी, क्योंकि वो तो उड़ना जानती थी और उसको पुल पर पैर रखने की कोई जरूरत ही नहीं थी। या तो मस्त तरीके से उड़ गई ये चिड़िया, ये पुल को ये पार कर गई। लेकिन पेंगुइन बेचारा, वो तो बहुत ज्यादा घबरा रहा था। उसने अपने छोटे छोटे पैरों से धीरे धीरे कदम उठाए, लेकिन पुल तो इतनी जोर से हिल रहा था कि पेंगुइन को हर कदम पे डर लगता था। ऐसे लगता था कि पुल तो बस अभी गिर ही जाएगा। बंदर और चिड़िया दोनों हंसने लगे। पर पेंगुइन अपनी अफसोस से रफ्तार को पुल को पार करके उनके पास पहुंच गई। ये देखो बच्चों, बंदर ने छलांग लगा के पुल को पार किया और चिड़िया ने तो पुल के ऊपर पैर ही नहीं रखा। और ये देखो, सबसे ज्यादा हिम्मत तो यहाँ पर इस पेंगुइन ने करी। ये इसको तो बेचारी को इस पे अच्छे एक एक कदम रख के आना पड़ा, लेकिन वो घबराई नहीं और इस पुल को पार करके इधर आ गई। देखो बच्चों, आप भी कोई प्रॉब्लम आ जाए तो पेंगुइन की तरह हिम्मत रखना और कभी भी हिम्मत मत हारना। ठीक है बच्चों, अब आगे का सफर तय करते हैं। चलो चलो। अगला मोड़ और भी रोमांचक था। उन्हें एक भारी दरवाजा मिला, जिसे खोलने के लिए तीनों का मिलकर जोर लगाना जरूरी था। बंदर ने सोचा, मैं तो सबसे ताकतवर हूँ, और अपनी ताकत लगाने लगा, लेकिन दरवाजा हिलता भी नहीं था। चिड़िया ने कहा, अकेला करोगे तो कुछ नहीं होगा, मिलकर करते हैं। तीनों ने मिलकर जोर लगाया और धीरे धीरे दरवाजा खुल गया। अंदर गुफा में एक छोटी सी संदूक थी। बंदर उत्साहित होकर संदूक खोलने लगा। ऐसे ही बंदर ने संदूक खोली तो उसके अंदर उनको खजाना दिखा।
ये देखो खजाना। जैसे ही संदूक खुला अंदर से रंग बिरंगी फुलझड़ियाँ निकली। तीनों के चेहरे खिल उठे और तीनों जोर जोर से हंसने लगे। चिड़िया बोली, ये तो एडवेंचर काफी फनी था। अंदर शर्माते हुए बोला, खजाना तो नहीं मिला पर एक यादगार दिन जरूर मिल गया। तीनों ने वहां से हंसी मस्ती के साथ वापस जंगल की राह ली। उनका सफर ना सिर्फ रोमांचक बल्कि हमेशा याद रखने लायक था। तीनों खजाने को देखकर बहुत ज़्यादा खुश हुए और उन्होंने कहा कि हम तो डेली जीवन में ऐसे ही जी रहे थे। आज हमने बहुत अच्छा दिन जिया और हमें हमेशा हमारी लाइफ में कुछ नया करते रहना चाहिए। इससे हमें बहुत ज़्यादा आनंद मिलता है और कुछ कुछ सीखने को मिलता है। तो बच्चों, आज की स्टोरी आपको अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब जरूर करना।